करे जा भलाई ले ले जग का मजा, बुरे रे कर्म की मिलेगी सजा। भलाई करे तो तेरी तृष्णा भी मर जाएगी, बुराई करे तो अटके फिर उभर जाएगी। फिर नहीं काबू आओ तेरे जी निराशा कर जाएगी, गिर जाएगी चढ़ी शकर धजा, बुरे रे कर्म की मिलेगी सजा। ये हमारे तेजू अंकल जी दिवाली के शुभ अवसर पर प्रकृति को बुहार रहे हैं। प्रकृति ने बहुत ही अच्छा नज़ारा इनको पेश कराया है। जीवन यहाँ शैली बिताई है। रिटायरमेंट होने के बाद भी ये अपने स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहते हैं और हमें भी यही शिक्षा देते हैं, कमाओ खाओ और फिर भूखे गुण गाओ। बोल माँ लक्ष्मी की जय। दिवाली की शुभकामनाएं सभी को, गोवर्धन पूजा की शुभकामनाएं। हम चाहते हैं प्रकृति हमारे ऊपर ऐसे ही मेहरबान रहे। आज सूर्य भगवान ने दर्शन दिए कई दिन में और सभी ने आनंद लिया और वाटिका की